जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मिशन वर्दी विद सूरज में। तो आज दिनांक 27 नवंबर 2025 की डेट में यूके ट्रिपल एस सी द्वारा वेबसाइट पर एक नया नोटिस जारी हुआ है, जो कि आपके कनिष्ठ सहायक और जो आपकी पोस्ट है उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित है। तो हाल ही में इसकी जो है टाइपिंग टेस्ट हुआ था। टाइपिंग टेस्ट का आप ये मान लीजिए कि ये रिजल्ट है टाइपिंग टेस्ट का, और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर डीवी होने वाला है। तो इसमें बताया गया है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की विज्ञापन संकेतना दिनांक 4 अक्टूबर 2024 के अंतर्गत डाटा एंट्री ऑपरेटर, कनिष्ठ सहायक, कंप्यूटर सहायक, सह स्वागतकर्ता, स्वागती, मीट, कार्य पर्यवेक्षक, आवास निरीक्षक एवं सर्वे लेखपाल के रिक्त पदों हेतु विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। इसके बाद जो इसका रिटन एग्ज़ाम जो है वो 19 जनवरी को हुआ था, और इसके बाद जो इसकी टाइपिंग के लिए जो रिजल्ट जारी हुआ था वो आपका 28 मार्च 2025 को यहाँ पर घोषित किया गया था। इसके बाद जो है इसकी जो टाइपिंग टेस्ट जो हुआ था वो आपका 18 अगस्त से यहाँ पर 5 सितंबर तक इसका जो है टाइपिंग टेस्ट हुआ था। अब टाइपिंग टेस्ट के बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट स्टेज आता है वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आता है। तो इसके लिए जितनी भी हमारी पोस्ट थी तो उनके लगभग 1.5 गुना अभ्यर्थियों को यहाँ पर बुलाया गया है। इसमें बताया गया कि यह औपबंधिक शेषता सूची अंतिम चयन परिणाम नहीं है। अंतिम चयन परिणाम अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन पत्र में किए गए दावों के अनुसार आयोग कार्यालय में निर्धारित तिथि को अभिलेखों की समीक्षा के पश्चात कुल अर्ह अभ्यर्थियों को उनके मेरिट के आधार पर कुल पदों के सापेक्ष घोषित किया जाएगा, यानी कि फाइनल रिजल्ट नहीं है। ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ये रिजल्ट जो है घोषित किया गया है। इसके बाद जो है यहाँ पर जो आयोग की वेबसाइट पर आपका ऑनलाइन प्रेफरेंस डालने के लिए भी एक ऑप्शन आया है, आप वो भी चेक कर लीजिए। आपको सिंपली सर्च करना है www.SSSC.UK.gov.in पर इस वेबसाइट पर जाना है। तो इसी रिज़ल्ट के नीचे एक ऑनलाइन जो है वो प्रेफरेंस डालने का ऑप्शन आया है, तो वहाँ से आप भर सकते हो और आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की आप यहाँ पर डेट दे सकते हो कि आपका 1 दिसंबर को होगा, 2 दिसंबर को, 3 दिसंबर, 4 दिसंबर, 5, 8 और 9। तो 9 दिसंबर तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। सीरियल नंबर यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। 1101 से लेकर 1141 जिनका भी यहाँ पर सीरियल नंबर है उनका 1 दिसंबर को होगा, और 801 से लेकर 850 सीरियल नंबर का यहाँ पर 9 दिसंबर को होने वाला है। इसके बाद ये नीचे भी आ रखा है 751 से लेकर 800। तो लगभग 50 अभ्यर्थियों को एक दिन बुला रहे हैं। तो 1 से लेकर 50 क्रम में यहाँ पर 1 जनवरी तक यानी कि पूरा 1 महीने तक यहाँ पर डीवी चलने वाला है। तो काफ़ी लंबा यहाँ पर डीवी प्रोसेस होने वाला है। लगभग 50 अभ्यर्थियों को एक दिन बुलाया जाएगा। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपका सीरियल नंबर 1 से 50 तक जितने कैंडिडेट हैं रिजल्ट में, उनका यहाँ पर डीवी जो है 1 जनवरी 2026 को होने वाला है। साल के पहले दिन आपका डीवी होगा। अतः औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थी समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वो अपने मूल अभिलेखों सहित जितने भी आपके मूल अभिलेख हैं, जितने आपका डॉक्यूमेंट हुआ है, आपका स्थायी हो गया, आपका चरित्र हो गया, आपका जो है जाति हो गया, और जितने भी आपके शैक्षिक हैं, आपके डिग्री वगैरह जितने भी हैं, और इसके अलावा आपका जो एम्प्लॉयमेंट है वो सारे आपको ओरिजिनल ले जाना है। इसके साथ साथ उनकी फ़ोटोकॉपी और स्वप्रमाणित दो फ़ोटोकॉपी ले जानी है। इसके अलावा 6 पासपोर्ट साइज फ़ोटो। आपको 9:30 बजे तक आपको आयोग के कार्यालय में उपस्थित होना है। उसके बाद आपकी बायोमेट्रिक भी ली जाएगी, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी होगा। तो आपको अंक तालिका और प्रमाण पत्र, स्थायी निवास आदि संबंधी प्रमाण पत्र, अभिलेखों सहित नियत तिथि को उपस्थित होना है। आरक्षण का लाभ लेने के लिए आपको उसके समक्ष जो है उससे संबंधित यहाँ पर जो है वो भी यहाँ पर लेना होगा, यानी कि जो भी उससे संबंधित जो भी आपका डॉक्यूमेंट है, सर्टिफिकेट है, वो आपको दिखाना होगा। और जो है आपका सरकारी उनको एनओसी सर्टिफिकेट लाना होगा। इसके साथ साथ आपको एक चेकलिस्ट और
आपको एक उपस्थित होने के लिए प्रवेश पत्र जो होता है वो आयोग की हर जितने भी डीवी है उसके लिए होता है। तो आप ये चेकलिस्ट और जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपको ले जाना है। इसका भी आपको दो कॉपी आपको ले जानी है। आपको यहाँ पर बताया कि उक्त भर्ती परीक्षा में विभिन्न विभागों व पदों हेतु अभ्यर्थियों द्वारा स्वेच्छानुसार अपनी वरीयता प्रेफरेंस भरना अनिवार्य। अभ्यर्थियों को विकल्प वरीयता भरने हेतु आयोग द्वारा अधिकृत वेबसाइट पर लिंक दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको जो है वो करना है कि आपको प्रेफरेंस डालनी है। इतने सारे पोस्ट है, कनिष्ठ सहायक की है, आपको स्वागती का है और कुछ अन्य पोस्ट भी हैं, जैसे कि यहाँ पर आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर। तो इनको अलग अलग प्रेफरेंस आपको पहले नंबर पर किसको चूज़ करना है उसके हिसाब से आपको प्रेफरेंस आपको डालनी है। बाकी आपका जो डीवी है वो आपका 1 दिसंबर से होने वाला है। 9:30 बजे आपको पहुंचना है। सारे डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, फ़ोटो वगैरह। इसका साथ साथ एक एडमिट कार्ड और एक जो है वो चेकलिस्ट आपको ले जानी है। तो चेकलिस्ट और वो मैं आपको बता दूंगा कि आपको कहाँ से मिलना है। बाकी मैं टेलीग्राम चैनल पर मैंने चेकलिस्ट और एडमिट कार्ड का जो फॉर्मेट है वो मैंने अपलोड किया है, आप वहाँ से कर सकते हो। बाकी ये रहा आपका रिज़ल्ट पूरा। तो सीरियल नंबर आपको यहाँ पे जाना था, सीरियल नंबर ये लिखा है दोस्तों, सीरियल नंबर ये है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको आपका डीवी यहाँ पर होने वाला है। ये रहा आपका सीरियल नंबर 1। फर्स्ट यहाँ पर जो रैंक आई है वो आई है आपकी राहुल जोशी की। इनके टोटल रिटर्न में जो है वो 80 मार्क्स थे और जनरल कैटेगरी से हैं ये और फर्स्ट रैंक है इनकी। बाकी 1 से लेकर जो 50 तक हैं इनका यहाँ पर ये 50 तक यानी कि 50 तक अंकुश कुमार मामगेन का यहाँ तक के लोगों का यहाँ पर 1 दिसंबर को डीवी होने वाला है। तो ये रही दोस्तों आज की जानकारी। बाकी मैं आपको प्रेफरेंस का बता देता हूँ, प्रेफरेंस कैसे भरनी है। आपको सिर्फ वेबसाइट पर चले जाना है UK SSS की, आपको सर्च करना है। तो पहले आपकी वेबसाइट यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाएगी। नीचे को आपको स्क्रॉल डाउन करना है। देखिए प्रथम कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर व अन्य इंटरमीडिएट स्तरीय ऑनलाइन वरीयता ऑनलाइन प्रेफरेंस हेतु क्लिक कर यहाँ से आपको करना है। एक दूसरी वेबसाइट पर ओपन होगी। यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और नेक्स्ट करना है। यहाँ से आप अपनी प्रेफरेंस जो है वो भर सकते हो। तो ये रही आज की जानकारी। मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। ऑल द बेस्ट आप सभी को डीवी के लिए और कॉन्ग्रेचुलेसन जितना लोग यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं और ऑल द बेस्ट फॉर द फाइनल रिजल्ट। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय उत्तराखंड।